हेलो फ्रेंड्स, हमारा अगला वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और साइड में बेल बटन आइकॉन को प्रेस। हेलो फ्रेंड्स, एक हमारे पास मोबाइल आया हुआ है सैमसंग B110E। इसमें ये प्रॉब्लम है, इसका स्टार बटन वर्क नहीं कर रहा है। इसमें यहाँ दो ब्लैक कलर का रेजिस्टेंस होता है जो एक टूट गया है। पानी लगकर हल्का वो अपना जगह छोड़ देता है। उसको साफ करके थोड़ा सा पेस्ट लगा के इसको दोनों एक में शॉर्ट कर देंगे। कॉइल जैसा ही रहता है। इसको शॉर्ट कर देंगे। ये दोनों एक में नहीं सटना चाहिए। आइए इसको चेक कर लेते हैं। काम कर रहा है ये काम हो रहा है। सेट हमारा ऑन हो गया है। देखिए अभी स्टार बटन वर्क करने लगा है इसका। ये देखिए स्टार बटन हमारा वर्क करने लगा। आइए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ, नज़दीक से दिखाता हूँ एक कौन सा पॉइंट जो है इसको शॉर्ट करना है। ये देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा, ये कॉइल के पास है। सॉरी, ये नेटवर्क एंटीना के नीचे रहता है। दो कॉइल रहता है। एक कॉइल टूट गया था हमारा।